मैंने मनीषा को सासरो मिल गयो। अच्छा 10 दिन तो मैंने उनका सासरा का चक्कर लगाया, 11वें दिन में उनका सासरा का पहुंच गयो। और रात में मनीषा ने रस्सी डाली चीन तो रस्सी पर कूदी ने भी टीम के मायने को ससुरा न चेत हो गयो। तो मनीषा ने बोली ए आशिक थोड़ो साइड में हो जा, हमारा ससुरो झांक रही हो। तो मनीषा ने अपनी की तने अच्छा आखिर में 10 साल हो गया शादी हुई, अब तो तेरा हालचाल बता। जब मनीषा ने हालचाल बताई, हे मारा आशिक भगवान की सौगंधकारी खेल रही हूँ, हमारे साथ में बहुत बुरी हो रही हो।